सिटिंग में ज़्यादा होता है या सिटिंग में होता है? सिटिंग में पेन ज़्यादा हो रहा है आपको? रनिंग में, वॉकिंग में, स्टैंडिंग में पेन? वॉकिंग में तो मेरे को बहुत रिलीफ मिलता है। वॉकिंग से रिलीफ मिलता है। तो सबसे पहले आपको एक असेसमेंट करेंगे और असेसमेंट के बाद आपका अलाइनमेंट करेंगे। अलाइनमेंट करके हम देखते हैं कैसा आपको रिलीफ मिलता है। राइट लिम्ब शॉर्टन है कंपेयर टू लेफ्ट। मैम नेक को राइट साइड टर्न कीजिए आपकी, नेक को लेफ्ट साइड टर्न। गुड। ये वाला पेन है मैम, ये वाला भी स्कैपुलर पेन एंड देन T7, T8, T9. This is paining? Yes. Yes, T7, T8 and T9. Here, entire thoracic region stiff. यहाँ थोड़ा कम है नीचे। ये वाला कम है, बट यहाँ तक है 7, 8 तक। ये पेन देखिए मैम, ऐसे तो आप छू रहे हो, हर जगह पेन लग रहा है। यहाँ देखिए, जहाँ जहाँ स्टिफ होगी वहाँ पेन ज़्यादा फील होगा आपको। यहाँ पे ये वाला कम है, ये वाला, ये यहाँ पे भी है। ये वाला है ना, और यहाँ ये वाला पेन है, और ये दोनों तरफ ये वाला पेन है। बॉडी को पूरा रिलैक्स कर, बिल्कुल लूज रिलैक्स। ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। बस रिलैक्स छोड़िए बिल्कुल, आप सांस मत रोकिए। ब्रीथ इन कीजिए, ब्रीथ आउट। सांस पूरा छोड़ना है आपको, सांस लेना है, सांस छोड़िए पूरा। कहाँ तक नीचे तक घुमा पड़ा है वो देखना है आपको, फुल। ये नीचे देखिए जमीन दोनों तरफ से, किसमें इजी देख पा रहे हैं? लेफ्ट में इजी होता है। इधर इजी देख पा रहे हैं, और इस तरफ डिफिकल्ट हो रहा है। तो राइट साइड स्टिफ है आपकी, ठीक है। रिलैक्स कीजिए, सांस लीजिए, सांस छोड़िए। सांस लीजिए, सांस छोड़िए। Relax. See this? This is loose now? Loose हो गया? Decompress कर लेते हैं। सांस लीजिए, सांस छोड़िए। One leg को straight खाना है। Yes. सांस लीजिए, छोड़िए। Lock your hands, lock like this.
Breathe in, breathe out. Relax. Breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, ध्यान दीजिए ना, इसका रिलैक्स रखिए, लूज छोड़िए, रुक रहे हैं, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ब्रीद इन, ब्रीद आउट. हैंड्स को पीछे लॉक करना, ये करके आगे सांस लीजिए, सांस छोड़िए, हैंड्स को दोनों को खोल लीजिए, मेरे हैंड्स को लॉक कीजिए अपने हैंड्स के ऊपर, आपके हैंड्स को लॉक कीजिए और लॉक कीजिए अच्छे से, एल्बो का की तरफ बेंड कीजिए, एल्बो की तरफ बेंड, नेक को ऊपर देखना, ठीक. सांस लीजिए, मैं आपकी बॉडी को पीछे की तरफ लीन करूँगा, ठीक है. सांस लीजिए, सांस छोड़िए, आई अलाइन योर सेक्रम ना, दैट्स व्हाई नीचे का जो टेलबोन है उसको एडजस्ट किया हमने, वो ऐसे थोड़ा सा ऊपर था, इसीलिए इनको प्रोलॉन्ग सेटिंग में पेन आता है. ज़्यादा बैठने के बाद दर्द चालू हो जाता है. अभी थोड़ा सा वॉक करके देखिए कैसा लग रहा है.